दोस्तों, इस लड़की को चैलेंज मिलता है कि तुम्हें महाराणा प्रताप के घोड़े की पेंटिंग बनानी है। दोस्तों, आपको पता ही होगा कि महाराणा प्रताप शक्तिशाली शासक थे। उनके प्रसिद्ध घोड़े का नाम चेतक है। समझदार व काठियावाड़ी सुंदर घोड़ा है। चेतक अपनी स्वामी भक्ति के लिए प्रसिद्ध है। आज भी कई कंपनियों के नाम चेतक है। और हाँ, अगर तुम पेंटिंग सही से बना देती हो तो हम तुम्हें 10 लाख रुपए देंगे। दोस्तों, देखते ही देखते चेतक की शानदार पेंटिंग बना दी।